नमस्कार। आज मैं कुछ बादाम की उकाड़ी बनाना बताऊंगी जो सर्दी जुकाम के काम में आती है। कब से पुराना कब जमा हुआ होता है वो भी ठीक हो जाता है। तो मैंने ये काली मिर्च ली है, 10 से 12 काली मिर्च ली है जिसको कूट रही हूँ। एक बादाम का टुकड़ा साथ डाल के दोनों को मिक्स में कूट रही हूँ। इन दोनों का मिक्स कूटने के बाद पाउडर हो जाएगा अच्छा। उसके बाद में सारे बादाम एक एक बादाम डाल के कूटना है, क्योंकि ये उछल जाती है ना। हमारे दस्ते में उछलती है तो उसको एक एक कूटेंगे। उनको कूट के एकदम मिक्सर तैयार कर देना है, यानी दरदरा कूट देना है। और ये सारी बादाम कूट के इसको काली मिर्च के साथ कूट के एकदम तैयार कर देना है। तो ये बहुत कारगर है हमारे शरीर के, हमारे सर्दी जुकाम के लिए। पुरानी से पुरानी खांसी, पुराने से पुराने कफ, अगर रेगुलर इसको पीना शुरू कर दें, मान लो जिनको दम की बीमारी है, कफ की बीमारी है, तो ये शायद कफ को पूरा ही अंदर से खरोच के बाहर निकाल देगा। इतना पावर करता है। जब काली मिर्च और बादाम और घी के साथ जब फ्राई हो जाते हैं तो इनका और भी तत्व गुण बढ़ जाता है। ये मैंने एहसास किया है खुद लेके। मेरे को भी 6 से 7 साल 6 से 7 महीना पुरानी खांसी थी, बंद नहीं हो रही थी। तो मेरे को मेरी दादी ने कहा, बेटा तू उकाड़ी ले, ठीक है। दादी ने बताया तो दादी के कहने से वो याद आई पुरानी बात। तो मैंने चलो उकाड़ी लेके देते, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा दवाई से। तो फिर मैंने इस तरह से ये कूट के तैयार कर लिया है। इस तरह से कूटा और उसको कूट के मैंने इस तरह से कढ़ाई में छोटा सा घी डाल देना है। ज़रा सा डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, ठीक है। इस तरह से इसको कूट के तैयार कर दिया। मेरी दादी का नुस्खा मेरे बहुत काम आया। और मैंने कहा चलो ये काम आया, और हर साल यही यूज़ करती हूँ सर्दियों के अंदर, बच्चों को, मेरे पति को, मेरे को। तो इसमें कढ़ाई में थोड़ा सा हम घी डाल देंगे, ज़रा सा, क्योंकि खांसी है ना तो ज़्यादा घी काम का नहीं है। तो इतना से डालना है जिसमें ये बादाम और काली मिर्च दोनों फ्राई हो सके, सीख सके। तो इसमें से ये घी डाल के इसको धीरे धीरे मैं सेकूँगी, कम आँच, एकदम धीमी धीमी आँच पे। ऐसे नहीं तेज कर दो और घी भी जल जाए और वो सारा काली मिर्च भी जल जाए और बादाम जल जाए, नहीं, एकदम धीमी धीमी आँच के ऊपर इसको धीरे धीरे फ्राई करना है। जल्दबाजी नहीं कर, जैसे चाय बनाते धीमी आँच पे, ऐसे धीरे धीरे बनाना है इसको। जलने मत दो और कुछ नहीं। और दूध तैयार रखो पास में, 1 कप भर के, पाव भर दूध तैयार रखो। एक आदमी के लिए पाव दूध बहुत है, ठीक है। 1 गिलास दूध, 2 आदमी को बनाना है तो 2 गिलास दूध ले लो आप। लेकिन काली मिर्ची की क्वान्टिटी बढ़ा दो। 1 गिलास के लिए 5 चाहिए काली मिर्ची, और 5 ही का बादाम चाहिए। 2 गिलास के लिए 10 बादाम और 10 काली मिर्ची चाहिए। इस तरह से नाप के आप करोगे तो आपके शरीर में जो भी कफ जमा हुआ होगा वो सब बाहर आ जाएगा। बाहर मतलब वो ढीला पड़ जाएगा अंदर से। ये जो पियेंगे ना उकाड़ी, सुबह 5 बजे 4 बजे उठ के, जब भी 6 बजे उठे, नींद खुले, उस टाइम बना के भूखा पेट इसको पी लोगे तो बहुत ही कारगर है। और रात को पी के सोओगे तो थोड़ा काम तो करेगा ही, लेकिन जितना काम सुबह करता है उतना रात को 50% करता है। तो आपको 100% फ़ायदा चाहिए तो सुबह उठ के ये उकड़ी ऐसे सेक के, इस तरह देखो मैं कैसे सेक रही हूँ, इस तरह से बढ़िया सा सेक के, और दूध तैयार करके इसमें डाल दो। तो जला नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा खुशबू आने लगी, हाँ बादाम सीख गई है, खुशबू आती है हमारे, पता चल जाता है वे सीख गई है, थोड़ी सी कलर चेंज हो जाता है। तो इसको उकड़ने दो। और इसमें ब्राउन चीनी डालोगे तो सही रहेगा, क्योंकि ज़्यादा किसी को चीनी की प्रॉब्लम है तो ब्राउन शुगर ही खाइए ऐसे चीज़ों में डाल के, तो नुकसान नहीं देता। तो मैंने ब्राउन शुगर यूज़ करती हूँ ज़्यादा बच्चों के लिए। तो मैंने 2 चम्मच डाल दी कि 2 जनों के लिए बनाया मैंने। इस तरह से 2 कप में इसको इस तरह उकालना। ये उबाल आ गया है, अब इसको उबलने देना, कम से कम 3 से 4 मिनट तक उबालें इसको, ठीक है। मैंने कैमरा रोक दिया है। 3 से 4 मिनट तक इसको उबालें। और उसके बाद में कैसा होता है देखो, अभी कैसा है, बाद में देखें कैसा हो रहा है। तो अभी एकदम वाइट दिख रहा है, फिर बाद में थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, क्योंकि 2 से 3 मिनट उबलेगा ना, इसका एकदम निखार आ जाएगा स्वाद का, जैसे कोई मलाई है। और फिर बच्चे पीने में मना भी नहीं करेंगे। और जिसको पीने की आदत नहीं है उनको छान के दे सकते हैं आप। मान लो किसी को दरदरा कुटा हुआ नहीं पी सकते हैं कोई, तो उनको चान से छान के बच्चे को दे सकते हैं आप। तो ये अंदर से कफ जितना भी होता है ना, उसको ठंडा, उसको जाके गरम गरम जो पीते हैं ना गुनगुना, तो अंदर से जाके कफ को खोल देता है, अंदर से ढीला पड़ जाता है, फिर वो बाहर निकल जाता है। तो ये इस तरह से मेरी उकाड़ी तैयार हो गई है, इतनी शानदार उकाड़ी। जिसको छान के पीना छान के पी सकते हैं, हम तो ऐसे ही पीते हैं, बहुत अच्छा लगता है टेस्ट। उठते ही बच्चों को 2 बिस्तरों में से उठते हैं जिसको भूखे होते हैं, बहुत स्वाद लगता है, टेस्ट लगता है। और तुरंत फ़र्क पड़ता है इसमें, खांसी का तुरंत ही फ़र्क पड़ता है। तो मैंने इस तरह से दोनों बच्चों को ये देखो, दोनों उकाड़ी बना के मैं दे रही हूँ। अब और काम क्या करूँगी, जो पीछे कढ़ाई में जो बचा है ना, इसके अंदर मैं चाय और बना लूँगी, क्योंकि इसमें काली मिर्च का स्वाद है। बादाम का भी सारा चिपका हुआ है साइड में, सारे कुचर कुचरा के
इसको भी चाय के रूप में चाय से यूज़ करूँगी। इतनी शानदार चाय बनती है उस दिन तो चाय भी इसी में बनाऊँगी और इतनी टेस्टी चाय बनी, मैंने तो बना के पी है। और आम गुठलियों के दाम बड़ा ध्यान रखना चाहिए भी, कोई चीज़ वेस्ट ना जाए। बादाम का कितना पावर होता है, कढ़ाई में चिप जाता है साइड में, तो वो सब चाय के अंदर आ जाएगा, चाय बादाम चाय बन जाएगी मस्त। और ये चाय देखो छान के बता रही हूँ, कैसा कैसा कलर है, कैसे स्वाद है पीने में। एहसास तो पीने के बाद ही मालूम पड़ता है, लेकिन कब से देखने से ही मालूम पड़ता है भाई चाय तो बहुत अच्छी बनी होगी। ठीक है, अब ऐसा तो है नहीं मोबाइल से खुशबू आ जाए, लेकिन चाय बहुत शानदार बना के देखिए आप खुद। ठीक है, कैसा लगा मेरे चैनल को? अच्छा लगे तो शेयर करना और अपने घर में ये नुस्खा ज़रूर आजमाना, बहुत फ़र्क पड़ेगा। फिर मुझे कमेंट ज़रूर लिखना, कमेंट में लिखना हमें फ़र्क पड़ा है। ठीक है, दोनों काम करके देखना, चाय पीजिए और बच्चों को गाड़ी दीजिए, बाकी बचे आप चाय बना के पी लीजिए, इसमें भी आपको बहुत फ़ायदा होगा। धन्यवाद मेरा चैनल देखने के लिए, आप लोगों को सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।